दिन में जब मैं गुंडीचा मंदिर से दर्शन करके आ रही थी तो मौसम तो बड़ा ही अच्छा था। आसमान में बादल छाया हुआ था। ये बगुला आनंद ले रहा था, ये भी मस्ती में। देखिए किस तरह से घूम रहा है। और ये इस पेड़ में एक गिलहरी, वो भी पता नहीं किस जोन में थी, कभी ऊपर जाती थी देखिए आप, और कभी नीचे। बड़ा ही मज़ेदार सीन लग रहा था पता नहीं क्या कर रही थी, कभी ऊपर जाती नीचे आती, फिर ऊपर जाती नीचे आती। और बगुला मस्ती में आन बान शान के साथ आगे बढ़ गया, और ये गिलहरी अपना अलग मस्ती कर रही थी। देखिए बगुला वो अचानक से उड़ जाएगा। ये दिन में मैं बहुत दिनों बाद गई थी तो बहुत ही कुछ दर्शन मिल देखिए बिल्ली है, ये भी पता नहीं क्या कर रही है महारानी। बिल्ली इधर देखती उधर देखती घूम रही है। और जब आगे बढ़ने पे मुझे 2 मैना दिखा ज़मीन पे, वो लोग भी अपना धुन में था। और ये बहुत ही सुंदर फूल, इसे देखकर मुझे रहा नहीं गया, इसलिए मैंने इसे भी कैप्चर कर लिया कैमरा में।